नशा शराब में होता तो नाचती होता। तुम्हारी जैसे कहाँ रहो? हम तुम मनी हो नहीं, तुम यहाँ पे हो हम यहाँ पे। बहुत हमको भी आए। अब दोनों पीनी जी। अब हम घर नहीं गए, अब हम घर नहीं गए। उठाओ भैया पहले तो घर तो घर ही तो है, तू घर ही तो है। बहुत ही आएंगे पियो और पियो ना पियो हम भी उठाओ भाई उठाओ घर चलो ना उठ पाए ना भाई। उठाओ उठाओ हम उठाई तुमका, हम उठाई तुमका। रुक जाओ, रुक जाओ। हम कब पहुड़े रहे? हम कब पहुड़े? तुम बहुड़ा भाई नहीं। हम चले जाएंगे। कहियो टेबलेट और सिरप पे डाल, लेकिन ये खांसी ना है। अरे बड़े भाई डटे पड़े हो। हाँ दे अरे बैठो। कहीं तो रहा ना, हाँ हमारी खांसी आना जा रही, बहुत टेबलेट और सिरप सब पे डाल अरे, भैया ना गए तो ना कौन डॉक्टर दिखा रहा? या सिरप तुमका ना लिखी हुई, या पे हो तुम खांसी या आ गए। वो प्राइवेट कौन हुआ हुआ हो? है? अरे ऐसा है। और बड़ा भाई जरूर ले आएगा। हाँ लगाओ दो तो। अरे हम सेंसा से बाहर हैं, हाँ हमारी बात मानो। हाँ तुम मीका पेले हो हाँ, खांसी प्याटे चली जाए बिल्कुल तुम। हमका बर्बाद करे प्लाग, हम कहना सिखाओ, हम तब जान नहीं थे, हम बड़े काबिल बनते हैं। बर्बाद नहीं बात या दवा मानी पे या दवा है दवा। हाँ दवा खांसी चली का खूबी है भाई, जिसे का चला गवा है तो हमारी खांसी चली गई। जिससे हमार दुकान चली गई, हमार मकान चला गया, हाँ हमार खेत चला गया, हाँ हमार सारी प्रॉपर्टी चली गई, हाँ हमार मेहरवा चली गए, हाँ और खुद हम चले जीवा हाँ, तो तुम्हार खांसी ना जाए, तुम चले जाओ पे कह बताओ फिर लाभदायक है फिर। हाँ पे वो हेम्प्राइ ब्लू माकी बॉडी आते हम अब जरिए तुम्हारी। हमका उठाओ। अब चलो वो हमका चले उठाओ। अरे यार ये हुकार में दे, हम चला के हम हो चले जी बन की खांसी के चक्कर में। ओहो आज हमारे सुबह हम ये यार करवा चलो तो हटा भाई हम मारे दीवा तो साथी आई तो ले गई कि पूरे में का बना आज रात नहीं हम का खाते के चक्कर में आज नारे में आए बगले आज रात आज